हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आपको भगवान हमेशा खुश रखेगा। दोस्तों ये मेरे पास 100 वाट का मोनो एम्पलीफायर आया रिपेयर होने के लिए, जो माइक वाले होते हैं जिनमें माइक भी लगते हैं और इसमें 8 ohms 16 ohms और दोस्तों 4 ohms का सिस्टम होता है। ये मोनो में है दोस्तों, यानी कि ये मोनो का मतलब एक चैनल होता है, इसमें 2-3 चैनल नहीं होते। ये 24 वोल्ट पे है, यहाँ पे आउटपुट इनपुट सब कुछ लिख के है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है, कस्टमर कह रहा है जैसे हम इसे ऑन करते हैं सायरन बजाता है। मतलब जैसे इसमें आप कोई भी स्पीकर या लाउड स्पीकर कनेक्ट करते हो तो उसमें सायरन का साउंड आता है हल्का सा वॉल्यूम बढ़ाने पे, जबकि इसमें कोई ऑडियो का सोर्स भी नहीं लगा रखा है इसमें हमने। तो ऐसा क्यों हो रहा है? इसके अंदर क्या रीज़न आया होगा? किसी ने रिपेयर किया था उसके बाद में ऐसे प्रॉब्लम आने लगी। तो ये देखिए, जैसे मैंने ऑन किया, मास्टर की वॉल्यूम बढ़ाई, ये देखिए इस तरह का साउंड आ रहा है, आप देख रहे हो बिल्कुल इस तरह का। तो इसका क्या रीज़न है? कस्टमर ने कहा, वो मुझे ऐसे दे के चला गया, हमने वीडियो बनानी शुरू कर दी। इसका रीज़न क्या हो सकता है अभी देखेंगे खोल के। ये देखिए, पहले आप फॉल्ट देख लीजिए। ये फॉल्ट है इसके अंदर, मतलब जैसे वॉल्यूम करते हैं तुरंत सी इस तरह की आवाज़ आने लगती है, बहुत गंदी लगती है यार ये बैकग्राउंड में, जब अगर ना कोई सॉन्ग प्ले हो रहा। अगर हम यहाँ गाना वाना इसमें बजाते हैं, कस्टमर ने कहा था कि इसमें मैंने ब्लूटूथ डलवाया था एक बार, उसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम होने लगी जब ये डलवाया। लेकिन दोस्तों उसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती जब तक वो कनेक्ट ना हो, जब तो इतने तो करना नहीं चाहिए। तो दोस्तों देखिए, इसके अंदर एक ब्लूटूथ चिप लगी हुई है, लगा भी रखी है। ये इसका मेन ट्रांसफार्मर है और यहाँ पे दूसरा जो ट्रांसफार्मर लगा है वो भी दिखाऊंगा अभी। वो दोस्तों ये हमारी सप्लाई है और ये आउटपुट ट्रांसफार्मर है। मोनो ये पहले जो होया करते थे आउटपुट लगे करते थे। देखिए यहाँ पे एक चिप लगा रखी है, ये चिप है दोस्तों। एक तो सबसे बड़ी गलती ये कर रखी है, यहाँ पे डायरेक्ट वॉल्यूम पे दे रखी है बिना किसी रेजिस्टेंस के। चलो कोई बात नहीं, अनट्रेंड ऐसे होते हैं, क्योंकि इन वालों पे रेजिस्टेंस देनी पड़ती है 1K की। देखिए हल्की सी वॉल्यूम बढ़ाए ची ची करने लगता है। अब मैं से यहाँ से हटाता हूँ, देखिए ये हटाया लेकिन फिर भी हल्की है। ये मेन वॉल्यूम से हटाया, ये देखिए फिर भी कर रहा है। देखिए LED ग्लो हो रही है। इसका मतलब दोस्तों ये जो हमारा ब्लूटूथ चिप लगी हुई है ये शॉर्ट हो चुकी है, ये हमारी शॉर्ट हो चुकी है। क्योंकि कस्टमर कह रहा था कुछ दिन तक ठीक चला था, उसके बाद में ज़्यादा ही करने लगा। तो हम क्या करेंगे, देखिए इसे वापसी में लगा रहा हूँ। सबसे पहले आपको कोई ऑडियो सोर्स जो भी लगाओ वो सब हटा के देखना जब ऐसी समस्या आती है। तो हमने क्या करना है, इस चिप को यहाँ से रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद दोस्तों कार्ड लगा के उस पर हम अलग से 5 वोल्ट दे के जब देखेंगे। तो हम इस चिप को यहाँ से रिमूव करेंगे। हमने इसके सारे तार हटा लेने हैं और अभी आपको दिखाते हैं। देखिए हमने इस चिप को रिमूव करना है, क्योंकि दोस्तों ये क्या होता है, सबसे बड़ी गलती क्या करी गई है, 5 वोल्ट इसी से एम्पलीफायर से लड़की, ये बहुत गलत है। अगर आपके ट्रांसफार्मर के अंदर लूप लिखा हुआ है 0.12 का या 0.5 का अलग से, तो ठीक है, वहाँ पे रेगुलेटर लगा के आप कर सकते हो काम। लेकिन दोस्तों नहीं है तो लूप। दोस्तों ये जो देखिए हमने यहाँ पे इस कार्ड को अलग से लगाया और अलग से इसको वोल्टेज दी, लेकिन ऑडियो इसके यहीं पे डायरेक्ट दे। देखिए वोल्टेज हमने 5 वोल्ट अलग से दी और ये देखिए प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो गई। इसका रीज़न है कि जो हमारे ये ब्लूटूथ कार्ड होते हैं, इसका अगर ऑडियो आप वोल्टेज अलग से दोगे तो सिरदर्दी खत्म। देखिए मैं इसे कनेक्ट करता हूँ, ये देखिए कनेक्ट भी हो गया, कोई साउंड नहीं है जैसे बैकग्राउंड ची आ रही थी इस प्रॉब्लम। और देखिए अब सॉन्ग भी प्ले कर रखा है, देखिए ये देखिए कितना क्लियर साउंड आ रहा है। तो अगर दोस्तों अगर ऐसी समस्या आती है तो ऑडियो सोर्स पे दोस्तों अगर आपका कोई कार्ड लगा रहे हो ऐसे एम्पलीफायर के अंदर कार्ड या ब्लूटूथ चिप, तो दोस्तों उसमें ये गलती ना करें, उसी से वो उसकी सप्लाई ना दें, उसकी सप्लाई 5 वोल्ट की अलग से दें। या उस पर कोई दोस्तों आप 5 वोल्ट का चार्जर, मोबाइल का चार्जर, वो चीज़ लगा के जब लगा सकते हो, वो चीज़ इसके लिए परफेक्टली वर्क करेगी। कस्टमर ने लेके गया जो मैकेनिक है उसने यही गलती करी, बस 5 वोल्ट से अलग से दे दो और नया मॉड्यूल लगा दो, फिट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों ये बिल्कुल फिट है, ऐसे कर सकते हो।